के रह गया अयाज तो ये सैयद है और सैयद करबला में लुटे भी गए तो उफ नहीं की, अपना सौदा बेच कर बाजार सूना कर गए। कौन सी बस्ती बसाई ताजराने आले बैत, क्यों जी ये सैयद है। जब ये कहा ना ये सैयद है तो महमूद गजनवी कुर्सी पर खड़ा हो गया, कहने लगा अयाज तूने आज तक बताया ही नहीं मैं आले रसूल हूं, इतना जुल्म किया तूने बताया ही नहीं आज तक। तो हजरत अयाज फरमाने लगे कि अच्छा मेरा राज इन बुजुर्गों ने खोला तो मैं भी आपके सामने एक राज खोलना चाहता हूं। उन्होंने कहा जी वो क्या है? उन्होंने कहा ये जो बुजुर्ग है ना ये खुद हजरत खिजर अलैहिस्सलाम।